हे गाइस, वेलकम बैक टू माय व्लॉग। और आज मैं और कैफ आए हैं रामपाल चौक। तो चलिए चलते हैं। अभी देख सकते हैं इस साइड अभी हमें शॉप ढूंढ रहा है कैमरा वाला। तो मुझे नहीं पता, अभी हमने एक भैया से पूछा था तो आगे की साइड है, आगे की इस साइड है, तो हम वहीं जा रहे हैं। फाइनली हमें मिल चुका है, सामने जो कैनन शॉप है ना उस पे जाना है हमें। चलो चलते हैं, देखते हैं। कुछ देखने आया हूँ मैं आज। तो गाइस, जिस चीज़ के लिए मैं आया था यहाँ पे वो सिर्फ एक ही शॉप है कैमरे का, और वो चीज़ उसके पास नहीं मिला है। मैं बताऊँगा आगे ब्लॉग में, इस ब्लॉग में नहीं बताऊँगा, किसी और ब्लॉग में। तो वो चीज़ हमें मिला नहीं है। तो फिलहाल अब हम लोग जो है ना यहाँ पे घूमेंगे। आज हमारी है छुट्टी है, ऑफ है हमारा, तो आज हम लोग घूमेंगे। और आज ये कैफ का भी ऑफ है। वैसे इसका हम दोनों का आगे पीछे ऑफ होता है, बट आज एक साथ है दोनों का ऑफ। तो आज हम लोग ये घूमेंगे। और मैं इससे पहले तो मैं घुमा हुई नहीं इस जगह को, तो आज तो घूम के जाएंगे। हम लोग यहाँ पे खाएंगे मोमोज। कैफ गया मोमोज लेने, तो ये रहा हमारा मोमोज आ चुका है, वेज फुल प्लेट। इन भाई साहब को पनीर वाला नहीं खाना था। तो गाइस, हम लोगों ने खा लिया है और फिलहाल हम लोग यहाँ पे एक पार्क है, उस पार्क में आए हैं। तो फाइनली हम लोग जो है पार्क के अंदर आ चुके हैं और काफ़ी अच्छा लग रहा है यहाँ पे, बिल्कुल शांत शांत सा। ये देखिए, हम लोगों ने ना यहाँ पे जगह ढूंढ लिया है बैठने का। घास में बैठे हुए हैं। ये पार्क का मज़ा घास में ही बैठ के है, तो इसलिए हम लोग घास में बैठ के थोड़ा देर टाइम पास करेंगे, फिर उसके बाद घर निकलेंगे। अभी तो आज हमारी वैसे भी ऑफ है, तो काफ़ी टाइम है। अभी तो 8 बज रहे हैं। गाइस, इस पार्क का जो जिम एरिया है वो इस साइड है। कैफ जा रहा है जिम करने। ये बंदा जा रहा है जो कि छोड़ के जाता है। हम इधर घूमने आए, झूला झूलने आए, और ये बच्चों के झूले हैं यहाँ पे। तो फाइनली हम लोग जो है पार्क में घूम लिए हैं और अब हम लोग जा रहे हैं घर। और यहीं से एंटर हुए थे और यहीं से एग्जिट भी है। तो देखते कुछ आइसक्रीम वगैरह हो तो खाएंगे मज़े से और फिर जाएंगे। फाइनली गाइस, मैं घर पहुंच चुका हूं और मेरी फेवरेट चीज़ है, जो मेरी फेवरेट है खाने में, वो है 2-3 चीज़ें खाने की आई हुई है। मम्मी आज गई थी बाज़ार, तो वहाँ से लाई हैं। तो फिलहाल मैं अभी आया हूँ, तो पहले मैं मुंह हाथ धोऊंगा, फिर उसके बाद दिखाता हूँ आप लोगों को क्या है मेरी फेवरेट और क्या क्या चीज़ लाई। गाइस, ये देखिए, छोले भटूरे था जिसमें से भाई लोग मेरे खा चुके हैं और ये मेरा हिस्सा है। और छल्ली, ये जो कि ये मेरा फेवरेट है, तो इसमें से भी भाई लोगों ने अपना अपना हिस्सा ले लिया है। और मैं होता तो मैं पूरा खाता, बट मैं नहीं था, तो इस मेरे हिस्से में से भी ले लिया उन्होंने और मेरे लिए इतना छोड़ दिया है। फिलहाल ये भी खाएंगे, तो सबसे पहले ये खाते हैं। तो आज ऑफ के साथ साथ काफ़ी, मतलब मैं वहाँ मोमोज भी खा के आया, और यहाँ पे छोले भटूरे हैं और स्वीट कॉर्न बोले तो छल्ली भी है, और एक केला भी है, बट केला तो फिर सुबह ही खाएंगे, मैं अभी नहीं खा रहा। तो फिलहाल ब्लॉग को करते हैं यहीं पे एंड। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को जल्द से लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक और नए ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय, टाटा, टेक केयर।